तू क्या कह रहा था? मैं अपनी कविता को कैपिटलाइज कर। Oh हाँ, capitalize कर bro. Like women dig guys who can like play with words and ये be कौन all है? like. उधर वो तेरे दोस्त लोग बैठे हैं क्या उधर? अरे शास्त्री साहब क्या हाल चाल? भाई रुक। क्या बात पंचायती की बना रखी है भाई यहाँ पे? क्या हो गया भाई? फिर से फेल हो गए क्या? गान फटी में क्यों बैठे हो? क्या बात? अभी तो ना फटो, पर बापू जरूर फाड़ देगो। क्या हो गया भाई? ये फिर से जा रहे क्या गाड़ी में आग लगाने? मजाक मत कर धर्मेंद्र। सॉरी भाई। सिचुएशन इज सीरियस। बिल्कुल। मैं पहले भी फेल होता रहो, पर दिक्कत ना हुई कोई, पर इस बार जरूर होएगी। क्यों? वो साला दत्तो सबके घर लेटर भेज रहो। लेटर? क्या लेटर? बता भाई। जिन जिन के 5 पॉइंटर से कम है ना, सबके घर लेटर जा रहा। अच्छा। यो भाई तो बेचारा ठहरा, पुराना खिलाड़ी, इसके तो भाई आज ही चला गया। बाकी सब लाइन में सैड है। अबे तेज दबा। अबे रहने दे यार, चल निकल। पहले तो भाई की पजेरो 6969 चली गई, नहीं आई तो स्कॉर्पियो। हरमिंदर स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो? तो लग रहा मेरी स्कूटी चलाने के दिन आ गए। अटेंडेंस देख लियो मेरी। क्या हो गया? अभी अभी ये काहे मिल्खा सिंह बन रहो? भाई आप दोनों ने मिलके फाड़ दी उसकी, और क्या होगा? अरे तू छोड़ उसने यार, चल। कोचर भाई ने न्योता दिया है, पार्टी में जाएंगे, मजे करेंगे, क्यों रह जा। हाँ भाई। क्यों रहे जा? हाँ भाई। क्यों रहे जा? हाँ भाई। एक से एक नमूने इस कॉलेज में यार। हेलो भाई तू ठीक है ना? देख पार्टी वार्टी ठीक है, मैं घर आ जाता हूँ। लक्ष्य calm down, focus on your breath and your chak. क्या- Okay, क्या? wait, yeah, now tell me what's the problem? अबे पापा से बात हुई कि You नहीं don't तेरी? have to worry about that, my friend. No. तू दारू पी, हाँ, नशे कर, उल्टियाँ मार, मैं ये फिगर आउट कर लूँगा। Calm down, मैं तेरे को सब बताऊँगा। अच्छा, सिगरेट कहाँ सिगरेट गाड़ी की डब्बी, हाँ उसमें, ग्लव वाले में? बिल्कुल। भाई देख कुछ भी हो काम। फोन करियो, मैं आ जाऊंगा। I'll see you. तो अगर कल तेरा सिलेक्शन हो जाता है तो तू डिस्ट्रिक्ट खेलेगा? Yes, Bhaiya. That could also be my chance to get into Rajni. रणजी? Yeah. Unless you're Ranji. talking about the physics वाली रजनी। No. So tomorrow, 7 a.m. Are you here? Oh, तू ठीक है? peak is a state of mind, my friends. Please sit. Sameer Ahmed. Okay. Gandhi. Okay. Akhil Gandhi. Sorry, my bad. Oh no. What? You sit here. ठीक है, क्या हो गया इनको? पता चल जाएगा अभी। हाँ। I thought I'd let you know that I have a plan. Plan. Yeah. As in Mission Impossible plan. Yeah. Like full black shirt, black beanie, black gloves, guns, night vision glasses. Yes, Gandhi, my boy. Yes. That is exactly it. The plan basically is. तो real life में plan. अबे भोसड़ी के नमस्ते। प्लान मैं बता रहा हूँ ना तुम्हें, तो सुनिए ध्यान से। गेट 3 के सिक्योरिटी कैमरास हमेशा खराब रहते हैं, तो 11 साढ़े 11 बजे के बीच जब गार्ड्स की शिफ्ट चेंज होगी, दैट इज एग्जैक्टली व्हेन हम ये दीवार टाप के विल गो राइट इन। Okay. रात को शाम हुआ तो? रात को शाम कैसे होगी भैया? अबे शाम द सिक्योरिटी गार्ड। और अगर हुआ तो मैं बताऊं? और ऐसे कैसे होगा यार, थिंक पॉजिटिव। और वहां से हमें चोरी छुपे जेवन तक जाना है। You know I love gay men for 2 reasons. एक तो they'd leave all the girls for us,
और दूसरा they take away some men with them too. Monty gay? Knew it. तभी तो बचपन के सारे पार्टीज में मेरे हील्स पहन के भाग जाता था. चपल चांदनी चोपड़ा चांदनी चौक का चांदनी सूट पहन के यहाँ पर भी लगे हुए हैं अपने चोमू प्रिंस चार्मिंग की खोज में. As a capitalist, I admire her focus. Oh my God. बोली मामी. के बोली मामी ने अगर बड़ी कलरफुल साड़ी पहनी होगी तो उन्हें क्या कहेंगे? होली मामी. बोली मामी अगर मल्टीपल मैन के साथ कुछ कुछ करने लगे तो उन्हें क्या कहेंगे? Polygamy. Nani's looking so gorgeous, as always. आज फिर से गायत्री कोई अमेजिंग स्पीच देगी. Nothing. I actually respect that. अक्कू, बाबा की एक आईब्रो जरा अजीब नहीं लग रही है? हाँ, लेफ्ट वाली थोड़ी ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे शिफ्ट हो गई है ना? सुनना. काजल पेंसिल है? बेटा अब तो फेसबुक फ्रेंड्स रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लो. बेटा अब तो फेसबुक फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर. Bad dream? नो. डर गया था कि कहीं तो मुझे अकेला छोड़ के चली तो नहीं गई. Do you even know my name? Angels don't have names, baby. Good night. अच्छा, जाते हुए थोड़ा ध्यान से निकलना. मेरी बहन और नीसा स्टेइंग होगा.